गेमिंग कीबोर्ड की लोड आई है हमारे पास पूरी। ये शेरशाह में अमेजोन की मार्केट कहलाती है, शेरशाह सुपर जनरल गोदाम में। सही है, ठीक है। अच्छा दिखाओ कीबोर्ड कौन सा दिखाने वाले हैं और प्राइस कैसे होने वाले हैं? हमारे पास ये आप देख ले, हाँ, अरे ये सारे जो है ना वायरलेस कीबोर्ड है, हाँ हाँ, और ये कोरशेयर का ब्रांड है। सारा हमारे पास ब्रांड होता है, ठीक है। ये बहुत बड़ी लोड आई है हमारे पास अभी, ठीक है। अच्छा, ये हमारे पास प्राइस स्टार्ट होती है 2500 रुपये से। 2500 रुपये से। हाँ, 2500 रुपये वाला जो है ना ये रहा। ये वाला 2500 में। ये कोरशेयर का कीबोर्ड है, फुल आरजीबी कीबोर्ड है। सही है। हाँ, क्या बात है, जबरदस्त। अच्छा इसमें गेमिंग वगैरह होती है, ये क्या मतलब? हाँ, ये सारे गेमिंग कीबोर्ड है पूरे। गेमिंग कीबोर्ड है। हाँ, सारे गेमिंग कीबोर्ड है। हाँ, ये आप देख लें, ये आप कंडीशन देख लें। जबरदस्त यार, ये बिल्कुल पन्नी पैक माल है। पन्नी पैक माल है। हाँ, सिर्फ डब्बा नहीं है, बाकी बिल्कुल फ्रेश है। ये चेक करें, सही है, ठीक है। ये कोरशेयर का K100 है। सही है। अच्छा, कैसे होने वाले हैं? हाँ हाँ, इंशाल्लाह ताला प्राइस हम वो देंगे कि कोई भी वो प्राइस नहीं दे सकता आपको मार्केट में, इसकी हमारी वारंटी है। हाँ, ये भी कोरशेयर का K70 कोर इसका मॉडल है, और ये फुल कस्टमाइज कीबोर्ड है। फुल कस्टमाइज। हाँ, फुल कस्टमाइज। ये देखिए, क्या बात है यार, बड़ा प्यारा आर्टिकल है। अच्छा, चलने में कैसा होता है, स्पीड वर्क होता है ये? हाँ, ये फुल सारा मैकेनिकल कीबोर्ड है और आरजीबी होता है, और ये सॉफ्टवेयर पे भी सपोर्टेड होता है। अच्छा, सारा माल जो है ना आपका सॉफ्टवेयर सपोर्टेड होता है, ठीक है। ये भी K70 कोर के जो है ना हमारे पास 3 वेरिएंट है, एक मैंने आपको दिखा दी है, और ये इसका दूसरा वेरिएंट है। ये आप इसकी कंडीशन देखिए। कंडीशन तो बिल्कुल ऐसे जैसे डब्बा पैक होता है ना। हाँ बिल्कुल, वो चीज है ये। हाँ, इसकी मैं जो है ना आपको लाइट भी दिखा देता हूँ। हाँ, ये प्रोफेशनल गेमिंग वाले जो होते हैं, बड़ा प्यारा। इसमें भी लाइट चलेगी इसकी। ये देखिए, जबरदस्त यार। अच्छा, अभी क्योंकि ये बल्ब वगैरह चल रहा है ना, तो इस वजह से लाइटिंग थोड़ी कम शो हो रही है। हाँ, ये देखिए, ये इसमें बहुत किस्म के मोड है। ये 2 है, ये 3 है, क्या बात, ये 4 है, ये 5 है, जबरदस्त। ये 6। अच्छा, ये मतलब 7 8 9 0। क्या बात है, ठीक है। अच्छा, ये इसकी स्विच भी देख ले, ये रेड चेरी स्विच में आता है, ठीक है। ठीक है, सारा मैकेनिकल कीबोर्ड है, सारा मैकेनिकल जी। अच्छा, इसके भी प्राइस माशाल्लाह सही हाँ हाँ हाँ, मुनासिब होने वाले। बिल्कुल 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 मुनासिब प्राइस हो गए इसके। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये, हम सारे कस्टमर से ये कहते हैं कि हमारे जो है ना 2 हफ्ते की हम आपको चेकिंग वारंटी देंगे। हाँ, और कराची में तो हम ये सर्विस भी दे रहे हैं कि फर्स्ट चेक देन पेमेंट, पहले आप चेक करें फिर आप ले, ठीक है। अच्छा, और कौन सा दिखा रहे हैं? ये आपको दूसरा आर्टिकल दिखा रहा हूँ, ये देखिए, कंडीशन देखिए। यही भी है। हाँ, ये भी इस पे भी पन्नी लगी। हाँ, ये चेक करें, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में भाई, बिल्कुल 10-10 कंडीशन में होगा सारा, सारा बिल्कुल 10-10 कंडीशन में होगा, ये देखिए। हाँ, ये हमारे पास वायरलेस में आ जाता है। हमारे पास सेम इसी में वायर में है, वो 2500 का, ये वायरलेस 3500 रुपये का। हाँ, ये फिर वायरलेस में हमारे पास और भी वेरिएंट आ जाते हैं। क्या बात है, ये देखिए, ये छोटा है बिल्कुल। हाँ, ये बिल्कुल मिनी है। मिनी है। हाँ, ये देखिए, ये इसकी डोंगल है, सही है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, इसके भी प्राइस बताएंगे या मतलब हमारा व्हाट्सएप पे कैटलॉग बना हुआ है, व्हाट्सएप पे आपको हर चीज़ के प्राइस मिल जाएंगे। कस्टमर हमसे रब्ता करेगा, उनको कैटलॉग भेज दिया जाएगा। प्राइस होगा ना भाई? हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। और कौन सा दिखा रहे हैं? और हमारे पास ये आ जाता है, ये भी फुल आरजीबी कीबोर्ड है। आपको इसकी मैं कंडीशन दिखा देता हूँ। हाँ, ये देखिए, जबरदस्त यार, बिल्कुल नया है यार, ये तो भाई डब्बा पैक पीस पड़ा हुआ है, ठीक है। और दिखाओ। अच्छा, ये वाइट कलर भी दिखाओ, वाइट कलर। ये कोशेयर का K70 MK2 कहलाता है ये। हाँ, इसकी भी आप कंडीशन देख ली। क्या बात है, ये चक्कर। अच्छा, इसका ये क्या ऑप्शन है वॉइस का? ये मल्टीमीडिया कहलाता है। हाँ, ये फुल मल्टीमीडिया की कीबोर्ड है। आपको ये दूसरा वेरिएंट दिखा देते, ये रेजर का है। हमारे पास सारा ब्रांड आता है, कोरशेयर, रेजर, स्टील सीरीज,
हाँ ये रेजर का है, ये रेजर ब्रांड है। ये ठीक है, स्टॉक है, सही है। हाँ ठीक है। ये हमारे पास फिलहाल एक ही यूनिट है, हमारे पास अभी कोरशेर का स्टॉक ज़्यादा है। अच्छा, कोशेर का जी जी जी। पन्नी पैक करके रखना ताकि मट्टी वगैरह ना लगे। और ये वैसे होते डब्बा पैकिंग है। हाँ ये विदाउट बॉक्स है, बस बॉक्स नहीं है सिर्फ। जबरदस्त यार। और इस कीबोर्ड में ये क्वालिटी है ना, इसमें पानी गिर जाए ना हाँ हाँ, तो पानी अंदर नहीं जाता, ये पानी फुल अंदर वाटर नहीं- प्रूफ है। अच्छा, ये वाला मॉडल जो है ना, ये फुल वाटर प्रूफ है। फुल वाटर प्रूफ है, पानी नहीं जाएगा। हाँ ये जो गेमिंग जोन वाले होते हैं ना, उनके लिए बड़ी अच्छी चीज़ है। जबरदस्त गेमिंग जोन वाले भी हमारे पास आए, विजिट करें, इंशाल्लाह ताला उनको बहुत अच्छे रेटों में चीज़ मिलेगी। जबरदस्त। ठीक है, और दिखाएं। बस ये जितने भी आर्टिकल थे मैंने तकरीबन आपको सारे दिखा दिए। सही है, सारे दिखा दिए। ठीक है, लोकेशन बता दें जरा कुछ आपकी। लोकेशन ये है शेरशाह अमेजोन वाली मार्केट है, हाँ हाँ, ये फ्रीजो वाली मार्केट में तीसरी दुकान है हमारी। सही, तीसरी दुकान है। नंबर बता सकते हैं? जी 0344239874 अगर किसी को ऑनलाइन चाहिए तो मिल जाएगा? कैश ऑन डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में मिल जाएगी, और दो हफ्ते की हम चेकिंग वारंटी भी देंगे। 2 हफ्ते की चेकिंग वारंटी? जी जी, 2 हफ्ते की चेकिंग, चेकिंग, कोई भी मसला होगा वापसी कर लेगी, रिप्लेस भी कर लेगी, रिफंड भी कर लेगी।